तो सुना होगा ना, पेट्स को घास मस्त लगती है। चलो देखें क्यों। बिल्कुल हमारी तरह पेट्स को भी कभी कभी सलाद चाहिए होता है। बिल्ली, कुत्ते, यहाँ तक कि खरगोश भी, सबको घास खाने में मजा आता है। पर ऐसा क्यों करते हैं ये? अच्छा, कुछ पेट्स घास इसलिए खाते हैं क्योंकि इससे उनका पेट ठीक रहता है। ये तो नेचर का तरीका है उन्हें थोड़ा हेल्दी रखने का। और कभी कभी उन्हें बस घास का स्वाद पसंद आता है या हरी पत्तियों से खेलना अच्छा लगता है। तो अगली बार अपने प्यारे दोस्त को घास खाते देखो तो घबराना नहीं, ये तो उनका मजे करने और हेल्दी रहने का तरीका है। कितना पॉसम है ना। याद रखना, हमेशा उन पर नजर रखो ताकि वो सेफ और खुश रहें। फिर मिलते हैं और मजेदार पेट फैक्ट्स के साथ।